तो गाइज़ आज हम लोग ये NS 200 का टॉप स्पीड चेक करने वाले पर गियर, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए निकलते हैं, देखते हैं NS का कितना टॉप है आज। चलिए, तो फर्स्ट गियर 51, सेकेंड 69, थर्ड 91.2, फोर्थ 114, sorry 135. तो ये है सेकंड अटेम्प्ट, देखते हैं कितनी जाती है, क्योंकि अभी स्ट्रेट रोड तो मिली नहीं है मेरे को। बैक मारछे, ओ सॉरी 155 में बैक मार रहा है ये। तो मेरा दोस्त कैसे बोला 160 किया उसका, भाई मेरा तो बैक ही मारा जा रहा है इसमें, नहीं पता। मेरे हिसाब से 155 ही इसका टॉप है, मेरे कंक्लूजन में तो यही आया। तो NS 200 BS 6 फेज़ 2 ये है। तो लाइक हाँ 155 इज़ नॉट अ बैड टॉप स्पीड, ठीक है। हाँ थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ा है, क्योंकि ऑब्वियसली ये नेकेड बाइक है बोल के इसको स्ट्रगल करना पड़ रहा है, अदरवाइज़ गाड़ी भगाने में मस्त मज़े आते हैं भाई। साइड कर लेता हूँ, मेरे और दो दोस्त आ रहे हैं, KTM 390 ले रहा है, मतलब ला रहा है, आई मीन आने दो उसे। तो NS 200 अच्छी है भाई, ख़राब नहीं है, मज़े आएंगे तुमको भगा के गाड़ी। तो चलिए आज का ब्लॉग यहीं एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। और वीडियो में नए हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर कर देना, और सब्सक्राइब बटन जो है उसमें भी क्लिक ज़रूर से कर देना। तो और कोई वीडियो है, मतलब बाइक है जिस पे आपको देखना है तो बताइए ज़रूर मेरे को। तब तक के लिए बाय बाय।